जंगल महाल वासियों को नवयुवक संघ महावीर स्थान की तरफ से हार्दिक अभिनंदन है। हाय लोटावा लेके कहाँ चल देला हो भोरे भोरे? तोरा पता नहीं थे लोटा लेके भोरे भोरे कहवा जाए जाला? झाड़ा फिरे जाते नहीं, झाड़ा फिरे, बुझले? अब चुपचाप रहो, ज्यादा दिमाग मत खराब कर। जा तारा बिगाड़ दिलसी मेहरारू। जा तोरा तो जा, बाकी किनारा ही बैठी ह। ई न की रहिए पर गंद फैला दी। लोग तो पहले ही से कचरा कइले ही बा। जेकर लैटरिन बनल बा ऊ हो, जेकर नइखे बनल ऊ हो, जेकर नइखे बनल ओकर बतिये अलग बा। हाँ, अब ज्यादा भाषण मत दे, जो होने अपन काम देख। हम तो जाते बानी, बाकी तूहू कोनो कम नहीं ख। ताहरा तो लाश शरम हल ही नहीं खेची को। हम श्याम लड़की बोहरी जाता ही जाए, लैटरिन बनवाइबा हइले ना, आ दारू पियला से तारा फुर्सते नहीं खे कि तू कोनो काम करबा। ढेर बोलत रे, अभी हम मार के खराब कर दे भोरे भोरे। अरे जा मरिया बाद में, पहले होने से आवा आ देखी ह ना रातन चलता, राही पर मत बैठी ह। जय हो जी तारा की काली माई, कहिया होई हमर मरद के सहूर, गलती सही सब माफ करम। मैं तीनों काल को जानने वाला समय हूं, ना ही मैं आरंभ हूं, ना ही मध्य और ना ही अंत। मैं तो अनंत हूं। यह घटना जो सुनाने जा रहा हूं प्राचीन काल की है। महिषासुर नाम का दैत्य तीनों लोकों पर विजय प्राप्त करने के लिए तपस्या करने लगा। ओम ब्रह्मदेवाय नमः। ओम ब्रह्मदेवाय नमः। ओम ब्रह्मदेवाय नमः। ओम ब्रह्मदेवाय नमः। आंखें खोलो वत्स, तुम्हारी तपस्या से मैं अत्यंत प्रसन्न हूं। वर मांगो। देव देव दया सिंधो ब्रह्मांड, यदि आप प्रसन्न हो तो हमें अमर बनाने की कृपा करें। हे असुर, तुम कैसी असंभव वर के लिए प्रार्थना कर रहे हो? सभी प्राणी सर्वथा मरणशील है, इसमें संदेह नहीं किया जा सकता। अतः तुम कोई और वर मांगो। कृपा सिंधो, देवता, मानव, मृग, पक्षी अथवा किसी भी पुरुष के द्वारा मेरा मरण न हो, और स्त्री से हमें कोई डर नहीं। एक बात समझ लो वत्स, स्त्री की भी शक्ति कम नहीं होती। तथास्तु। मैं सर्वशक्तिमान, तीनों लोकों का स्वामी, देवलोक में तबाही मचा दूंगा। असीलो माँ, कहाँ हो? बाहर आओ। क्या बात है महाराज? मुझे बुलाने का तात्पर्य क्या है? किसी को मारना है क्या? असीलोमा, पृथ्वी लोक पर जाओ, वहां पर जितने स्त्री पुरुष हो उन्हें मारकर तबाही मचाओ।
ठीक है महाराज, मैं अभी जा रहा हूं। मूर्ख ऋषि, तुमको ये ज्ञान नहीं कि पृथ्वी लोक में असुर राज महिषासुर की ही जय जयकार होनी चाहिए। क्योंकि देवताओं से युद्ध कर ही मेरे महाराज ने पृथ्वी को जीता है। जा, भाग जा यहां से। सेनापति, ये तुम्हारा अंत ही है। तुम इस पृथ्वी पर राक्षस और असुरों की विजय की कल्पना करते हो। ये ऋषि, देवता और दानव के युद्ध में विजयी सदा असुरों की ही होती है, और इन्हीं असुरों के राज महाराज महिषासुर के प्रयास से हम दानव सुरक्षित हैं। अब मैं जाता हूं और अपने महाराज महिषासुर को भेजता हूं। जब तुम अत्याचार सहोगे तभी हमारे महाराज महिषासुर के शरण में आओगे। अत्याचारियों के अत्याचार से पृथ्वी को बचाने के लिए मां जगदंबा को जगाना ही पड़ेगा। हाँ, जगाना ही पड़ेगा। ओम दुर्गाय नमः, ओम दुर्गाय नमः, ओम दुर्गाय नमः, ओम दुर्गाय नमः। क्या बात है साधु संतो, कोई घोर आपत्ति आया है क्या? हाँ माते, महिषासुर नाम का है दैत्य। उसने पृथ्वी पर तबाही मचा रखी है। यहाँ तक कि वो किसी को पूजा पाठ भी नहीं करने देता। माते, इस असुर से हमारी रक्षा करो माते। इस असुर से हमारी रक्षा करो माते। ठीक है ऋषिवर, आप लोग निर्भय होकर अपने स्थानों पर विराजमान रहें। मैं आप लोगों की कार्य अवश्य सिद्ध करूंगी। अरे ये कौन है? लगता है देवताओं में अब दम नहीं रहा। इसलिए स्त्री को युद्ध भूमि में भेजा है। मुझे डराना चाहती हो? मैं कालों का काल, चली जा। अपने देवताओं के पास चली जा। मैं यहाँ से जाने के लिए नहीं, तुम्हें विनाश करने के लिए आई हूँ। दम है तो संभाल मेरे ताप को।
तो देवताओं ने मेरे विनाश के लिए तुम्हें उत्पन्न किया है। एक नारी को उत्पन्न किया है। हाँ महिषासुर, देख मैं तेरा काल बनकर तेरे समक्ष खड़ी हूँ। तुम और मेरा काल, स्वयं देवता तो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सके। तो भेज दिया एक स्त्री को युद्ध करने के लिए। तुम तो एक सुंदर स्त्री हो, कोमल हो। उचित होगा कि तुम मेरी महारानी बन जाओ। अन्यथा मैं अपने तलवार की एक ही वार से तेरा सिर धड़ से अलग कर दूंगा। अधर्मी महिषासुर, मैं तुझे एक मौका देती हूँ। तू अधर्म छोड़ के धर्म के मार्ग पर आ जा, यही तेरे लिए उचित होगा। तुम मुझसे अधर्म छोड़कर धर्म के मार्ग पर चलने की बात करती हो। जिसे तुम अधर्म कहती हो वही तो हम असुरों का धर्म है। बस बहुत हुआ तेरा अत्याचार, अब अपने अंत के लिए तैयार हो जा और यह देख मेरा काली रूप। मैं असुर राज महिषासुर हूं। मेरा एक ही उद्देश्य है, संसार में अत्याचार फैलाना। महिषासुर, अब तेरा अंत निकट आ गया है। तुम मुझे मारोगी? इससे पहले मैं तुझे मार डालूंगा। ले संभाल अपने आप को। इस नाटक के लेखक एवं निर्देशक हैं पेंटर मनीष।